الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله نحمدك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو أم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى صدق الله العظيم حصول برکت کے لیے بلند آواز سے درود پاک پڑھ لیجیے. اللہم صلی اللہ. میں نے آپ حضرات سے درخواست, آپ تھکے تو نہیں ہیں؟ ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں. ماشاءاللہ جو تھک گئے ہیں, تھکے بھی نہیں ہیں اور آواز بھی نہیں نکالتے. ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ تھکے ہوئے ہیں. اچھا پھر ختم کر دیتے ہیں, دعائی کر دیتے ہیں. وہ بیچارے مٹھائی کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں, وغیرہ اٹھ کے چلی جاتے. کیوں جی, تھک گئے ہیں؟ نہیں تھکے تو سبحان اللہ کہہ دیں. سبحان اللہ ایسے نہیں بلند آواز سے کہہ دیں. قرآن مجید میں ارشاد ہے, اللہ پاک نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن زبان بند کر دی جائے گی, زمین بول کے گواہی دے گی, ہاتھ بول کے گواہی دیں گے, یہ آنکھیں بول کے گواہی دیں گی, یہ کان بول کے گواہی دیں گے, جس حصے پہ بیٹھے ہو یہ حصہ بول کے گواہی دے گا, یہ در و دیوار بول کے گواہی دیں گے. اللہ کریم, رمضان کا مہینہ تھا, 22واں روزہ تھا, 23ویں شب تھی, مسجد کوثر تھی, لنڈا بازار تھا, لاہور کا شہر تھا, پاکستان کا وطن تھا, اور فلاں ابن فلاں بیٹھا تیرا ذکر کر رہا تھا. کہہ دیں اونچی آواز سے. میں نے مختصر بات کرنی ہے, انتہائی مختصر. آپ نے آج کے موضوع کے حوالے سے انتہائی ولولہ انگیز خطیب پاکستان, خطیب ختم نبوت حضرت مولانا عزیز الرحمٰن ثانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کا بیان آپ نے سن لیا. اس کے بعد بیان بنتا نہیں ہے, لیکن حکم کے مطابق بیٹھ گیا ہوں. میں نے بس انتہائی مختصر بات کرنی ہے. آپ انشاءاللہ بیٹھیں گے نا؟ بولے بھائی بیٹھیں گے. میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں, وہ پیغام آپ نے لے کے جانا ہے. میری کوشش ہوگی کہ 5 سے 10 منٹ میں اپنی گفتگو کو سمیٹ سکوں. میں نے قرآن مجید فرقان حمید کی ایک آیت مبارکہ 16ویں سپارے سے پڑھی ہے. اللہ کریم فرماتے ہیں, منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتن اخرى. 16واں سپارہ. جو اس جہاں میں آیا, جو اس کائنات میں آیا, جو اس دنیا میں آیا, اسے کسی نہ کسی دن ایک نہ ایک وقت اس جہاں سے جانا بھی ہے. اس جہاں سے بولے بھائی, اس جہاں سے جن کا ایمان ہے کہ جانا ہے وہ بولے اس جہاں سے. آپ دیکھیں, کوئی جوان جاتا ہے, کوئی بوڑھا جاتا ہے, کوئی بچہ جاتا ہے, کوئی عورت جاتی ہے, کوئی مرد جاتا ہے, لیکن جانا ایک نہ ایک دن سب کو ہے. جو یہاں آیا ہے اسے یہاں سے بولے بھائی, اسے یہاں سے قربان جاؤں میں اس کاریگر کی کاریگری پہ, اس کاریگر کی کاریگری پہ کہ جس کاریگر نے اس مٹی سے خمیر اٹھایا,
और मिट्टी से खमीर लेने के बाद उस कारीगर ने इतने हसीन चेहरे बना दिए। ऊंची आवाज से कह दें, आज दुनिया के लोग भी, जदीद टेक्नोलॉजी भी, साइंस भी, मिट्टी ले चेहरा बनाए, इस तरह का चेहरा कोई बना सकता है? बोले भाई, कोई बना सकता है? ये चेहरे बनाने वाला, ऊंची आवाज से, ये चेहरे बनाने वाला, ये खूबसूरत चेहरे बनाने वाला, इस चेहरे पे नूरानियत देने वाला, इस चेहरे पे मुस्कुराहट देने वाला, इस चेहरे पे आंखें इन आंखों में नजर देने वाला, इस चेहरे पे कान इन कानों को समाअत बख्शने वाला, इस चेहरे में जबान इस जबान को गोयाई अता करने वाला। कुरान कह रहा है, मिन्हा खलकनाकुम वफीहा नुईदुकुम वमिन्हा नुखरिजुकुम तारतन उखरा। इस जमीन से, इस मिट्टी से, मिट्टी के खमीर से, ए इंसान, तुझे इतना खूबसूरत पैदा कर दिया है, लेकिन अपनी इस जिंदगी पे ना इतरा। ए इंसान, अपने इस वजूद पे ना इतरा। ए इंसान, अपनी इस ताकत पे ना इतरा। ए इंसान, अपने इस चलने फिरने पे ना इतरा। मिन्हा खलकनाकुम, इस जमीन से खमीर लेके पैदा करने वाला कौन? बोले बोले जरा, पैदा करने वाला कौन? कुर्बान जाऊं उस कारीगर की कारीगरी पे, यहां कोई तस्वीर बनाए, तस्वीर बनाने के बाद आपके हवाले कर दे। वो जाते जाते नसीहत करता है, ओ भाई साहब, इस तस्वीर को हवा से बचा के रखना, इस तस्वीर को आग से बचा के रखना, इस तस्वीर को पानी से बचा के रखना। मैं कुर्बान जाऊं उस कारीगर की कारीगरी पे, जिसने मिट्टी उठाई, फिर पानी मिलाया, फिर पानी मिलाने के बाद उस कारीगर ने, दुनिया के कारीगर कहते हैं इन चीजों से बचा के रखना, उस कारीगर ने, जो कारीगर है, वो कारीगर जो पैदा करने वाला है, वो कारीगर जो कुव्वत अता करने वाला है, दुनिया वाले जिनसे बचा रहे, उसने उन्हीं सारी चीजों को इकट्ठा करके ये खूबसूरत इंसान बना दिया। जरा प्यार से बोल के बताओ ना, ये खूबसूरत चेहरे बनाने वाला, ऊंची आवाज से जरा, बनाने वाला, पैदा करने वाला। मिन्हा खलकनाकुम, इस जमीन से, मिट्टी से पैदा किया है, लेकिन इंसान इतरा नहीं, हमेशा यहाँ नहीं रहना। वफीहा नुईदुकुम वफीहा नुईदुकुम वफीहा नुईदुकुम। किस्सा खत्म नहीं हुआ, कहानी खत्म नहीं हुई, तुझे वजूद मिला है, पहले छोटा, परवरिश होते होते जवान हो गया। कोई जवानी को पहुंच पाता है, कोई जवानी को नहीं पहुंच पाता, कोई बुढ़ापे को पहुंच जाता है, कोई बुढ़ापे को नहीं पहुंच पाता। वफीहा नुईदुकुम, कोई छोटा है या बड़ा है, कोई मर्द है या औरत है, कोई अमीर है या गरीब है, और कायनात के लोग सुनो, कुरान कह रहा, सुनो रहमान कह रहा, सुनो खुदा का फरमान कह रहा। वफीहा नुईदुकुम, जिस मिट्टी से तुम्हें पैदा किया है,
एक दिन तुम्हें इसी मट्टी में मिला दिया जाएगा। आज जमीन जमीन पे फिरता हुआ इंसान अपने वजूद पे काटन का सफेद लिबास जेब तन कर ले, अपने वजूद पे मट्टी नहीं आने देता। माँ कहती है बेटा कपड़े गंदे करके ना आना, दोस्तों को कहता है ख्याल करना मैंने नया कपड़ा पहना है, नया सूट पहना है। आज मट्टी अपने पहने हुए लिबास में नहीं आने देता। मेरे भाइयों कुरान कह रहा वफीहा नुईदुकुम वफीहा नुईदुकुम, वही माँ जो कह रही मट्टी डाल के नाना, वही बाप जो कह रहा कपड़े गंदे करके नाना, वही जवान जो दोस्तों से कह रहा मेरे कपड़ों का ख्याल करो मैंने नया लिबास पहना है। एक वो वक्त आने वाला ये चलता फिरता इंसान आज नाम से अब्दुल्ला कहलाने वाला, आज नाम से अब्दुर्रहमान कहलाने वाला, आज नाम से सिद्दीक कहलाने वाला, आज नाम से काजी अम्मार कहलाने वाला। सुनो वो वक्त भी आने वाला है बाप नाम लेके पुकार रहा, माँ नाम लेके पुकार रही, भाई नाम लेके पुकार रहा, बहन नाम लेके पुकार रही। एक वो वक्त आने वाला है तू चारपाई पे होगा कोई नहीं कहेगा अब्दुल्ला जा रहा है, तू चारपाई पे होगा कोई नहीं कहेगा अम्मार जा रहा है, तू चारपाई पे होगा कोई नहीं कहेगा अब्दुर्रहमान जा रहा है। सबकी जबान पे सिर्फ एक लफ्ज होगा, बाप है जबान पे एक लफ्ज, माँ है जबान पे एक लफ्ज, भाई है जबान पे एक लफ्ज, बहन है जबान पे एक लफ्ज, दोस्त है जबान पे एक लफ्ज। लोगों देखो जनाजा जा रहा, लोगों देखो मैयत जा रही, कुरान का फैसला वफीहा नुईदुकुम, मट्टी से पैदा किया है एक दिन मट्टी में मिल जाओगे। किस्सा खत्म नहीं हुआ, कहानी खत्म नहीं हुई, व मिन्हा नुखरिजुकुम तारतन उखरा, एक वो वक्त भी आने वाला है ये सारे नक्शे मिटाने के बाद फिर ये नक्शे उठाने वाला। बोले भाई जरा बोले, सारे मट्टी में मिल जाएंगे, मट्टी के साथ मट्टी हो जाएंगे, खाक के साथ खाक हो जाएंगे, लेकिन एक वक्त फिर आएगा इस खाक से इंसान को फिर उठाया जाएगा, फिर अदालत लगेगी। मैं अर्ज ये करना चाहता हूँ इस कायनात में आए हैं तो हमेशा इस कायनात में रहना नहीं है, एक ना एक दिन हमें इस कायनात से जाना है, एक ना एक दिन हमें इस जहां से जाना है। तो बस पैगाम मेरा ये है कि ऐ सोने वाले रब को राजी करके सो, ऐ सोने वाले रब को राजी करके सो, अरे क्या खबर उठे ना उठे सुबह को, और क्या खबर तेरी सुबह भी हो नहीं, तू कहीं सुबह को ना हो जेरे जमीन। मेरे भाइयों जाना है तो ये पैगाम रमज़ान हमें दे रहा है कि जैसे नमाज रमज़ान में पढ़ी, जैसे कुरान रमज़ान में पढ़ा, जैसे रोज़ा रमज़ान में रखा, जैसे ज़कात रमज़ान में दी, जैसे दीन का ख्याल हमने रमज़ान में रखा, इसी तरह सारी ज़िंदगी रमज़ान का ख्याल जैसे हमने रखा, सारी ज़िंदगी सुन्नत रसूल का ख्याल रख के गुजारेंगे तो मेरे भाइयों मौत ईद की तरह होगी, दुनिया से चमकते हुए जाओगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे और आपको जो कहा और सुना उस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।